نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن قال الله تبارك وتعالى في مقام آخر رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما ہمشیران محترم آج دوسرے عشرے کا دوسرا دن ہے کل چونکہ ہمارا موضوع زکوٰۃ کے متعلق تھا اور وہ پورے وقت پہ حاوی ہو گیا لہٰذا ہم اس حوالے سے کوئی بات نہ کر سکے تو آج مختصر الفاظ میں آپ کی توجہ اس طرف دلانا انتہائی ضروری ہے کہ یہ عشرہ بخشش کا عشرہ ہے اور بخشش حاصل کرنے کے لیے ہی ہمیں پہلا عشرہ دیا گیا تھا جس میں ہم معافی مانگنے کی بیس بنائیں اپنے آپ کو صاف کریں اور پھر ہم بخشش کے مستحق ہو جائیں پہلا تو ہمیں یہ دیکھنا ہوگا کیا ہم پہلے عشرے میں اتنی محنت اور تیاری کر سکے ہیں کہ اب دوسرا عشرہ ہمارا نام اناؤنس ہو جائے رجسٹریشن ہو جائے کہ فرشتوں اب گواہ رہنا کہ یہ وہ بندے ہیں جنہوں نے پچھلے عشرے میں مجھے اتنا راضی کیا ہے کہ میں نے اعلان کر دیا ان کو بخش دیا ہے ویسے مجموعی طور پر ہم مطمئن ہیں کہ اللہ نے ہمیں جو پہلے 7 دن سیکھنے کے لیے دیے تھے کورس میں اس میں سیکھ کر اب تک بہت سے لوگوں کی طرف سے یہ دعائیں اور خوشی کی یہ خبریں ملتی ہیں کہ ان 7 دنوں کے کورس نے ہمارے رمضان کی لذت ہی بدل دی ہے اور پھر اللہ کی اس عطا کا ہم جتنا بھی شکر ادا کریں وہ کم ہے کہ صرف کسی ایک خاتون نے ایک لڑکی نے ایک بہن یا بیٹی نے گھر میں بیٹھ کر نہیں بلکہ اس طرح پورے پورے مجمع آن لائن بھی اپنے اپنی جگہوں پہ بیٹھ کر یہ کورس کرتے رہے ہیں اور سیکھتے رہے ہیں پھر بہت سارے مدارس کی جو ٹیچرز تھیں معلمات وہ اپنے موبائل پر اپنی پوری طالبات کو لے کے بیٹھ کر وہ کورس سیکھتی اور اس کے مطابق اپنا پیٹرن تیار کرتی رہی ہیں تو یہ ہمارے لیے بخشش کا بہت بڑا سامان ہے الحمدللہ اس پر اظہار تشکر کے لیے ہمارے پاس الفاظ نہیں ہیں اور اگر ہم اندازہ جاننا چاہیں میں اگر آپ کو اندازہ بتاؤں کہ کتنے لوگوں نے یہ کورس کیا جو کیا نام تھا کورس کا حضور رمضان کیسے گزارے جب ہم یہ نام لیتے ہیں تو اتنی لذت آ جاتی ہے کہ ایک جذبہ پیدا ہو جاتا ہے کہ ہم نے کیا سیکھا تو جتنے اس وقت آپ لوگ یہاں بیٹھے ہوئے ہیں نا آپ سے 5 گنا زیادہ لوگ روزانہ اس کورس میں سامنے اور آن لائن یہ جمع ہو کے وہ کورس کرتے ہیں تو کتنے لوگوں نے الحمدللہ وہ نور حاصل کیا آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت کی تربیت حاصل کی اب بات یہ ہے کہ اس میں سے سیریس ہو کر سنجیدہ ہو کر سیکھا کتنے لوگوں نے اور جو سیکھا اس پہ ابھی تک عمل کتنا کر رہے ہیں یہ مجھے بھی سوچنے کی ضرورت ہے آپ کو بھی سوچنے کی ضرورت ہے کہ میں کتنا عمل کر پا رہی ہوں اور آپ کتنا کر پا رہے ہیں کچھ لوگ یہ ہیں جو وقتی طور پہ جوش میں آتے ہیں اس کے بعد دوبارہ اپنی روٹین پہ چلے جاتے ہیں کچھ لوگ وہ ہیں جو اتنے ڈٹ جاتے ہیں کام کے لیے کہ فرشتے بھی ان پہ رشک کرنے لگ جاتے ہیں اور کچھ لوگ وہ ہیں جو کوشش کرتے ہیں کہ ہم یہ کریں لیکن کبھی ان کا ماحول کبھی ان کی طبیعت کبھی ان کی صحت کئی چیزیں کبھی ان کے گھر میں بچے آڑے آ جاتے ہیں اور وہ 100% کر نہیں پاتے
लेकिन याद रखिए कि जो कर सकते हैं वो तो आला दर्जे पे हैं, और जो तड़प रखते हैं कि मैं कर सकूं और जब नहीं कर सकते तो वो अफसुरदा हो जाते हैं, उन्हें दुख होता है कि लोगों ने इतनी इतनी नेकियां कर ली, मेरे बच्चों ने मुझे नहीं करने दिया, मेरे कामों ने, मेरे ससुराल के तानों ने, मेरी सख्तियों ने, मेरे मसाइब ने, मेरी सेहत ने मुझे ये नहीं करने दिया। कभी ये सोच के आंखों से आंसू आ जाते हैं, कभी दिल रोने लगता है, कभी आंख रोने लगती है, तो अल्लाह फरमाता है कि इसका दर्जा उनसे भी ऊंचा कर, दर्द तो पैदा करे ना, एहसास तो पैदा करे। तो रब तो हमारा रब है, वो तो पता नहीं कितने कर्म करता है, हम तो सोच भी नहीं सकते। तो मैंने कल एक रिक्वेस्ट की थी आपसे, पहले उसके बारे में पूछती हूँ, फिर अगली आज रिक्वेस्ट दूसरी करती हूँ। और उस रिक्वेस्ट का वल्ला बिल्ला तल्ला मुझे कोई फायदा नहीं है, वो सब आपकी मोहब्बत में पूछ रही हूँ, आपके फायदे के लिए और आपकी इस्लाह और तरबियत के लिए। मैंने कल अर्ज किया था कि कल जो ज़कात का बयान हुआ है, घरों में भी एक मरतबा दोबारा सुनना है, अर्ज किया था। अब दयानतदारी से हाथ खड़े करिएगा कि कितने लोगों ने सुना, दयानतदारी से। अब मुझे जी माशाल्लाह, जिन लोगों ने सुना उनको मुबारकबाद हो। एक तो ये कि आपने मोहब्बत का दावा कायम रखा, मेरी इल्तिजा आपकी मोहब्बतों के पेश नजर थी ना आपसे, और मोहब्बत ही के लिए थी, आपने उस मोहब्बत का भरम रखा, इस पर आपको मुबारकबाद देती हूँ। और जिन लोगों ने इसकी परवाह नहीं की कि वो महफिल थी हो गई, जो सुनना था सुन लिया, उसमें मुझे दुख तो होगा लेकिन नुकसान आपका होगा। आपको अभी भी पूरे रमजान में भी, अगली जिंदगी में भी, अगले महीनों में भी इस बयान की जरूरत है। और दूसरी बात यह कि आपका फख्र इस वजह से ज्यादा होना चाहिए दूसरे लोगों से कि आप मजलिस में बैठकर सारे मसाइल सीख कर आए हैं, तो इस अंदाज से सीखना चाहिए कि आगे लोगों को सिखा सकें। और वो तभी मुमकिन है जब एक बार नहीं, दो बार, तीन बार वक्तन फोक्तन उस बयान को सुने, जितना टाइम मिलता है उतना सुने, उसे रोक दें, बाकी अगले टाइम में सुन लें, बाकी अगले टाइम में सुन लें, जो रह गया उसको रात को सोते वक्त सुन लें। हमारे लिए मुश्किल पैदा नहीं होती, लेकिन हमारी जिम्मेदारी पूरी होती है और हमारे अंदर सुकून आता है कि हमने इतने मसाइल दीन के अच्छी तरह समझकर सीख लिए। लेकिन आप में बहुत सारे लोगों ने तो हाथ खड़े किए ही नहीं, इसका मतलब है कि उन्होंने इस चीज़ की कोई वैल्यू ही नहीं समझी, तो ये अफसोस की बात है, ये खुशी की बात नहीं है। जब हम दीन के मामले में इतने ठंडे होंगे और इतने लापरवाह होंगे, तो अल्लाह ना करे कि कभी अल्लाह ताला ने नज़रअंदाज कर दिया आखिरत में हमें, तो फिर हम क्या करेंगे। अब मैं दूसरी बार फिर गुजारिश करने लगी हूँ, मैं फिर रिक्वेस्ट करने लगी हूँ कि मैंने अभी आपके सामने दूसरी आयत करीमा जो पढ़ी है कुरान करीम के अलावा, वो क्या है, रब्बिग़फिर वरहम व अंता खैरुर राहिमीन। रब्बिग़फिर, ए मेरे रब मुझे बख्श दे, वरहम और रहम फरमा, व अंता खैरुर राहिमीन, और तो तमाम रहम करने वालों से ज्यादा रहम करने वाला है। ये हमारा इस अशरे का वजीफा भी है, आप चाहें तो इसी आयत का वजीफा बना लें, चाहें तो अस्तग़फिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़म्बिन व अतूबु इलैह इसका वजीफा बना लें। जिसको ये भी नहीं आता वो सिर्फ इतना पढ़ता रहे, अस्तग़फिरुल्लाह रब्बी, अस्तग़फिरुल्लाह रब्बी, अस्तग़फिरुल्लाह रब्बी, इतना तो सब पढ़ सकेंगे। चलते फिरते कसरत से इस अशरे में पढ़ने वाला ये वजीफा है, ये दुआ है, और तवज्जो किधर रहे पढ़ते हुए, अपने गुनाहों की तरफ, अपनी गलतियों की तरफ, अपनी कोताहियों की तरफ। तो इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह जब ये अशरा ख़त्म होगा तो आप में से न जाने कितने खुशनसीब लोग फिर वो होंगे, रब दोबारा जिनका नाम लिखेगा।
और ऐलान हो जाएगा कि इनको बख्श दिया गया है। तो मेरे ख्याल में मैं भी ये चाहूंगी कि मेरा रब मुझे बख्श दे, आप भी ये चाहेंगे रब बख्श दे, कौन नहीं चाहेगा। लेकिन चाहने से याद रखिए कुछ नहीं होता। आप अगर यहां बैठे हुए जी चाहें कि मैं हाफिज़े कुरान बन जाऊं तो ऊंची बोले ना, नहीं बन सकते। चाहने के साथ क्या करना पड़ता है, उसके लिए एफर्ट करनी पड़ती है। तो अगर हम चाहें कि हमारा रब हमें बख्शे हूं, मैं उठा के ले जाए, उनमें शामिल कर दे, तो सिर्फ बैठे रहने से, सोचते रहने से कभी नहीं हो सकता। हमें क्या करना होगा, एफर्ट्स करनी होगी और अपनी जुबान से पुकार पुकार के कहना होगा कि या अल्लाह हमें बख्शे हूं में शामिल कर दे। तो इस वजीफे को हमेशा दिन रात चलते फिरते, छोटी सी ये इबारत है जिसके लिए आपको कोई तरद्दुद नहीं करना पड़ेगा। मैंने दो तीन अल्फाज दे दिए आपको, जो भी आपको आसान लगे आप उसे पढ़ते रहें और अल्लाह से क्या करें, बख्शिश मांगें और तौबा करें। क्या करें, तौबा करें, तौबा जरूरी है। और अब इसको रिन्यू करने के लिए जो मैं आपसे इल्तिजा करने लगी हूँ वो ये है कि उस 7 रोज़ा कोर्स में दूसरे दिन का जो हमारा लेक्चर था वो किस मौजू पे था, सब बोले ना ऊंची आवाज से, तौबा पे। जिन लोगों ने उस कोर्स के लेक्चर नहीं सुने या उसमें शामिल नहीं थे, YouTube पे जहाँ से आप रोज के लेक्चर ये सुनते और दूसरों को भेजते हैं, उसी पर इसी नाम से ये लेक्चर वहाँ मौजूद है। हेडिंग क्या है, हजूर रमजान कैसे गुजारते लेक्चर नंबर 2। आप किसी भी बच्ची से, किसी भी बच्चे से कहें कि वो मुझे निकाल दे और उसे सुने, उसी कैफियत में सुने जिस कैफियत में हमने उस कोर्स के अंदर बयान किया था। बल्कि मैं दावा करती हूँ कि जब आप तवज्जो से सुनेंगे वो कैफियत खुद आप पे पैदा हो जाएगी। अगर आज आपने घर में जाके वो सुन लिया तो मुझे यकीन है कि आपके बाकी 8 दिन ऐसे मिसाली गुजरेंगे कि आपको लगेगा कि मैं चलती फिरती अपने रब से तौबा ही कर रही हूँ। सच्चाई भी नसीब होगी, हकीकत भी नसीब होगी। कुछ लोग शैतान और नफ्स के बहकावे में, उसके हमले में आ जाते हैं और इस तरफ मायल हो जाते हैं कि हमने तो गुनाह ही इतने किए हैं, हमारी माफ़ी कैसे हो सकती है, हम किस किस बात पे माफ़ी मांगे, हमारे तो गुनाह लातादाद हैं, बेशुमार हैं। तो अल्लाह के महबूब ने हमें एक ही तरीका बताया कि इंसान तो जितने भी बड़े गुनाह कर ले, वो आसमानों से ऊंचे हों, वो सातों जमानों ज़मीनों से नीचे तक हों, वो अर्श तक हों, तो बस ये सोच कि क्या तेरा रब इनसे बड़ा है कि छोटा। और ये अल्लाह का हुक्म के वरहमती वसीअत कुल्ल शय, मेरी रहमत तमाम चीज़ों को अपने घेरे में लिए हुए है। इसका क्या मतलब है, इसका ये मतलब है कि हमारे पास एक बहुत बड़ा सहारा है कि हम सच्चाई के साथ इतना कुछ जुल्म करके भी अगर अल्लाह की तरफ झुक गए तो माफ़ी यकीनी है, माफ़ी यकीनी है। तो हमें ये सोच बनाकर अपने अंदर सच्चाई पैदा करके इन दिनों में तौबा की तरफ बढ़ना है। और काम करने को क्या कहा है कि इसकी सही कैफियत और इसकी फजीलत और ज़रूरत को समझने के लिए आप एक मर्तबा रात में तरावी में, तरावी के बाद अफ्तारी बनाते हुए किचन में रख के, जैसे भी मुमकिन है, आप क्या सुनेंगे, हुजूर रमज़ान कैसे गुजारते कोर्स का लेक्चर नंबर 2 जो सच्ची तौबा पर दिया गया है, आप वो सुनेंगे और फिर उसकी रोशनी में तौबा की आदत बनाएंगे, इस्तिग़फ़ार की चलते फिर से आदत बनाएंगे और अपने अंदर ये जो वसवसे हैं और जो शैतान ऐसी कैफियतें पैदा करता है कि तेरे लिए बख्शिश अब कहाँ है, तूने तो जुल्म के पहाड़ तोड़े हुए हैं,
और सारी जिंदगी गफलत में गुजारी। एक ये कैफियत शैतान पैदा करता है, और दूसरी कैफियत ये पैदा करता है कि आज नहीं कल, कल नहीं परसों, परसों नहीं तरसों, फलां वक़्त में, फलां वक़्त में, फलां वक़्त में हम सच्ची तौबा करेंगे। और इस दफ़ा जो शब बरात आएगी ना, उस पर हमने सारी रात जाग के तौबा करनी है, और उसके बाद फिर कुछ नहीं करना। ये सारे बहकावे शैतान के हैं, और शैतान इन तरीकों से हमें तौबा से भी दूर कर देता है। पहले अल्लाह की रहमत से दूर किया होता है, फिर वो हमें तौबा से भी दूर कर देता है। बात को सुनते हुए दाएं बाएं ध्यान रखा करें, जो लोग आराम फरमा रहे होते हैं उन्हें जगा दिया करें। तो किसी शायर ने हमारे अंदर को झंझोड़ा और हमारे अंदर यकीन कामिल पैदा करने के लिए कुछ नसीहत हमें की और कहा कि अरे इंसान तुझे क्या हो गया है, तू तौबा से भी दूर जाता है, अल्लाह से भी दूर जाता है। अरे इंसान तुझे क्या हो गया है, तू रद्दो कद में आखिर क्यों खड़ा है, बहुत रहमान हम सबका खुदा है, बहुत रहमान हम सबका खुदा है, तू क्यों मायूसियों में मुबतला है, अभी तौबा का दर खुला है, अभी तौबा का दर खुला है। आपको ये भी इल्म होना चाहिए कि एक वक्त ऐसा आने वाला है जब तौबा का दर बंद हो जाए, फिर लोग तरसेंगे काश हम तौबा कर सकते, वो दरवाजा बंद हो जाएगा, अभी तौबा का दरवाजा खुला है। लिहाजा अभी तौबा कर लें, तौबा करने में ताखीर मत करें। जब आप इस आदत को अपना लेंगे तो यकीनन अल्लाह फरमाता है कि मैं बंदे की सच्ची तौबा से इतना खुश होता हूँ, इतना खुश होता हूँ कि जिसका बंदे को खुद अंदाज़ा नहीं होता। हदीस कुदसी का तर्जुमा है, एक बंदा अकेला बयाबान में, जंगल में ढेर सारा सामान कीमती लेकर, सवारी लेकर जा रहा हो, थक जाए, लेट जाए, सवारी बांधे, और जब आँख खुले जागे तो सवारी भी गायब, सामान भी गायब, रास्ता भी अजनबी, वहाँ ना बंदा, ना कोई पहचान वाला, ना कोई इंसान का नामो निशान। और उस वक़्त उसके दुख का आलम, मायूसी का आलम क्या होता है, अज़ियत का आलम क्या होता है, बंदा समझ सकता है कि नहीं? जी जी। अच्छा, अब वो रो रहा हो, बैठ के इल्तिजाए कर रहा हो, मायूसी की गहराइयों में गिर गया हो, अचानक वो रोते रोते आंखें खोल के देखे कि वो सवारी पूरे सामान के उत्तर साथ उसी तरह लदी उसके पास खड़ी होगी, कितनी खुशी होगी उस वक्त, इतनी खुशी होगी, इतनी खुशी होगी कि वो खुशी में अल्फाज ही उलट बोलेगा, वो कहेगा कि या अल्लाह तू मेरा बंदा, मैं तेरा रब। यानी इतनी खुशी होगी कि उसको अल्फाज तक की समझ नहीं रहेगी। अल्लाह फरमाता है कि या बंदे तू इस कैफियत को समझ चुका है ना कि ये कितनी खुशी की बात है, जब मेरा बंदा तौबा करके मेरी तरफ आता है मुझे इससे भी ज्यादा खुशी होगी। तो हमने पूरा हफ्ता क्या करना है, तौबा की आदत बनानी और नौवें दिन छोड़ नहीं देनी। मतलब ये है कि फिर सारी जिंदगी इस आदत को साथ रखना है, ये वर्कशॉप है और ये सीखना है और उसके बाद इम्प्लीमेंट भी जारी रखना है। तो अभी तौबा का दर खुला है, अभी तौबा का दर खुला है, नहीं हरगिज नहीं ये बेहयाई, ना ये दीन की तालीम है, ना कुरान की, ना मुस्तफा की सुन्नत की, नहीं हरगिज नहीं ये बेहयाई, तेरी तौबा से खुश होगी खुदाई। तेरी बेहयाई से लोग खुश नहीं होंगे, तेरी तौबा से लोग खुश होंगे। नहीं हरगिज नहीं ये बेहयाई, तेरी तौबा से खुश होगी खुदाई, घटाए ना उम्मीदी जब भी छाई, जनाबे हक से ये आवाज आई, अभी तौबा का दर खुला है, अभी तौबा का दर खुला है। और तू तौबा से हो न बददिल न घबरा, तू तौबा से ना हो बददिल न घबरा, अगर अब तक गाफिल न घबरा, सुकून होगा तुझे हासिल न घबरा, तुझे मिल जाएगी मंजिल तू न घबरा, क्यों
अभी तौबा का दर खुला है, अभी तौबा का दर खुला है। ये माना ये सारी नौजवान बच्चियां सुने, ये माना तुझ में है जोशे जवानी, और ये जोशे जवानी हदायत की तरफ आने नहीं देता, बात को तस्लीम नहीं करने देता। तो सुन, ये माना तुझ में है जोशे जवानी, हकीकत तुझको लगती है कहानी, ये है दरअसल गफलत की निशानी। अभी सर से नहीं गुजरा है पानी, क्यों अभी तौबा का दर खुला है, अभी तौबा का दर खुला है। मासी हो गए तुझसे जहां पर, यानी तेरे गुनाह जहां पे कितने ज्यादा, हर हर जगह पे हो गए, जहां जहां तू गया तू गुनाह करता गया। मासी हो गए तुझसे जहां पर, तो कुछ नेकी भी कर ले तू वहां पर। ये ज़ाबिता हमें हमारे नबी ने अता किया, और ये कितना खूबसूरत ज़ाबिता है, आप अगर इसे समझ लें तो गुनाह के साथ साथ तौबा नसीब होती जाए। मेरी आवाज जिसको समझ आ रही है जरा हाथ खड़े करे, मैं अगली बात तब करूं। माशाल्लाह, तरीका सुनिए, ज़ाबिता सुनिए, कितना आसान और खूबसूरत है। कहा जा रहा है कि मासी हो गए तुझसे जहां पर, यानी जिस जगह पे तूने गुनाह कर लिया ना, जिस वक्त में गुनाह किया, जिस जगह पे गुनाह किया, तो तेरे पास उस गुनाह के कफारे का तरीका क्या है कि तू कुछ नेकी भी कर ले जाके वहां पर। जब कभी गुनाह हो जाए, रसूलुल्लाह ने फरमाया उसी वक्त कोई नेकी का काम कर लो। इसीलिए कहा गया कि गुनाह हो जाए तो सदके की कसरत करो, सदका सबसे बड़ी नेकी है। किसी के साथ हमदर्दी करो, किसी यतीम गरीब फकीर के साथ हमदर्दी करो, उसको कपड़ा दे दो, खाना खिला दो, जाके तौबा के नफल पढ़ लो, हजूर पे दुरूद पढ़ लो, इस्तिग़फ़ार पढ़ लो, कलिमा तैयबा पढ़ लो, कुरान लेके जाके तिलावत कर लो। गुनाह के बाद जब कोई भी नेकी करोगे तो अल्लाह राजी हो जाएगा। तो जब तू गुनाह करके जमीन पे अल्लाह का जिक्र करेगा और उसकी याद करेगा तो क्या होगा, फिर से सुनिए। मासी हो गए तुझसे जहां पर, तो कुछ नेकी भी कर ले तू वहां पर, तेरा भी जिक्र होगा आसमां पर। तौबा करने वाले का जिक्र आसमानों पे होता है ना, तो तेरा भी जिक्र होगा आसमां पर, जबी रख दे तू उनके आस्था पर, अभी तौबा का दर खुला है, अभी तौबा का दर खुला है। तो आप अभी तैयार होंगे कि इस तौबा को मौसर, यकीनी और कामिल बनाने के लिए आज दोबारा आप अपने कोर्स का लेक्चर नंबर 2 सुनेंगे। अभी भी डंडी मारी जा रही है, हाँ आप सुनेंगे तो मुझे कल बताएंगे कि आपकी उससे कैफियत क्या हुई और आप कितने तौबा के और करीब हुए हैं। तो इंशाल्लाह आपका ये अशरा भी सज धज के साथ चमक उठेगा और आपको वो लुत्फ आएगा इस अशरे को गुजारने का जो कभी नहीं आया होगा। हम उस मरकज व मखजन और महबर की तरफ चलते हैं जहां से हमें ये तमाम दौलतें अमल की नसीब होती हैं और ये मोती समेटने का मौका नसीब होता है। किधर हम नगमाए कुरआनी दुनिया को सुना देंगे, हर फर्द को हम इसका। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। وَإِذْ قَالَ اللَّهُ يَا عِيسَى ابْنَ مَرْيَمَ أَأَنْتَ قُلْتَ لِلنَّاسِ اتَّخِذُونِي وَأُمِّيَ إِلَٰهَيْنِ مِن دُونِ اللَّهِ قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق إن كنت قلته فقد علمته تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك إنك أنت علام الغيوب ما قلت لهم إلا ما أمرتني به أن اعبدوا الله ربي وربكم وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم
فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم وأنت على كل شيء شهيد إن تعذبهم فإنهم عبادك وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم قال الله هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك الفوز العظيم لله ملك السماوات والأرض وما فيهن وهو على كل شيء قدير اللہ کے فضل سے ہماری سورۃ المائدہ کی تلاوت یہاں مکمل ہوئی اور اب سورۃ الانعام شروع ہو رہی ہے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ الذی خلق السماوات والارض وجعل الظلمات والنور ثم الذین کفروا بربهم یعدلون هو الذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون وهو الله في السماوات وفي الأرض يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين فقد كذبوا بالحق لما جاءهم فسوف يأتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون ألم يروا كم أهلكنا من قبلهم من قرن مكناهم في الأرض ما لم نمكن لكم وأرسلنا السماء عليهم مدرارا وجعلنا الأنهار تجري من تحتهم فأهلكناهم بذنوبهم وأنشأنا من بعدهم قرنا آخرين ولو نزلنا عليك كتابا في قرطاس فلمسوه بأيديهم لقال الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين فقالوا لولا أنزل عليه ملك ولو أنزلنا ملكا لقضي الأمر ثم لا ينظرون ولو جعلناه ملكا لجعلناه رجلا وللبسنا عليهم ما يلبسون ولقد استهزئ برسل من قبلك فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون صدق اللہ العظیم۔ جی الحمدللہ، آج ہم نے ساتویں پارے کا چھٹا اور ساتواں رکوع پڑھا، ایسا ہی ہے۔ اب بیچ میں جو ہمارے پچھلے دن ذرا ہوئے ہیں نا، متاثر ہوئے ہیں مختلف موضوعات کی وجہ سے، تو ابھی اس وجہ سے قرآن پاک میں سبق کی کمی کرنی پڑ رہی ہے۔ اب انشاءاللہ یہ چیزیں پیچھے سے کافی کور ہو کے ضروری مسائل بھی ہمارے ڈسکس ہو گئے ہیں، اگلے دنوں میں ہمارا زیادہ فوکس ہوگا کہ اب ہم آگے ترجمہ اور تفسیر زیادہ پڑھ سکیں تاکہ ہم اپنے ہدف کے مطابق اتنے پارے پورے مکمل کر سکیں رمضان المبارک میں۔ جی جی ترجمے کی طرف متوجہ ہوتے ہیں، وَإِذْ قَالَ اللَّهُ، اس کے ترجمے سے پہلے تھوڑی سی توجہ کر لیجئے پیچھے کہ ہم پچھلے رکوع میں کیا موضوع پڑھ رہے تھے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ قیامت کے دن جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے گفتگو فرمائے گا اور عیسیٰ علیہ السلام اس کا جواب دیں گے
और उससे पीछे अल्लाह ताला उनको वो सारा सीन याद करवाएगा जो दुनिया में उनका और उनकी कौम का गुजर चुका होगा। तकरीबन कमोबेश हम ये चीज़ें पीछे से पढ़ते चले आ रहे थे। और उसके बाद आखिर पे उस बात का जिक्र हुआ था जिसमें बनी इसराइल ने आपसे कहा था, अल्लाह से दुआ करें कि वो हमारे लिए आसमान से खाना उतारे। और मैंने उसी सबक में से आपको इफ्तारी के वक़्त दुआ पढ़ने के लिए भी दी थी, अल्लाहुम्मा रब्बना अंजिल अलैना। पढ़े जरा, कितना याद किया पता चल जाए मुझे। ये वही बच्चे पढ़ रहे हैं जो रोजाना इफ्तारी में पढ़ते हैं। आपकी तरफ से आवाज़ें बहुत कम आ रही हैं जो अक्कासी करती हैं आपके शौक की, कि आप कितना शौक रखते हैं। वो जो वजीफे मांगते हैं रिज़्क़ के लिए और बेरोजगारी के लिए रोज दुआएं करते हैं, तो मैंने कितना आला वजीफा दिया आपको कि आप वो वजीफा करें जिससे आपके घरों से रिज़्क़ की कमी दूर हो और गैब से इस तरह मदद हो जैसे अल्लाह ताला ने ईसा अलैहिस्सलाम की कौम की मदद फरमाई। इस पे हमारा सबक मुकम्मल हुआ था और अल्लाह पाक ने इस नेमत का वादा किया और ना मानने वालों को अजाब की वार्निंग भी दी। फिर आज के सबक में वो तसलसल जुड़ता है कि वह इस क़ाल अल्लाह, जब फरमाएगा अल्लाह या ईसा बिन मरियम, ए ईसा बिन मरियम। ए ईसा बिन मरियम का क्या मतलब है? ए मरियम के बेटे ईसा। आ अंत, क्या तुमने कुलता कहा था लिन्नासी लोगों से, इत्तखिजूनी के मुझे बना लो, वह उम्मी और मेरी वालिदा को, इलाहैनि दो खुदा, मिन दूनिल्लाह अल्लाह के सिवा। काला, तो ईसा अर्ज करेंगे सुबहाना, अल्लाह तू तो पाक है, मा यकूनुली, मुझे तो ये हक ही नहीं पहुंचता, अन अकूला कि मैं ऐसी बात करूं, मा लैसा ली, नहीं जिसका मुझे बिहक्किन कोई हक, इन कुंतु, अगर मैंने कुलतुहु कही होती ये बात, फ़क़द अलिमता, तो यकीनन तुझे इल्म होता, तालमु, तू जानता है, माफी नफसी, जो मेरे दिल में है, वला, और नहीं, आलमु, मुझे मालूम, माफी, जो नफसी तेरे इल्म में है, इन्नका अंता, बेशक तू ही, अल्लामुल गयूब, खूब जानता है तमाम गैबों को। अच्छा, आप ये गौर कीजिए कि क़यामत के दिन ईसा अलैहिस्सलाम से अल्लाह पाक की क्यों पूछेगा, जैसा कि ईसा अलैहिस्सलाम खुद अर्ज करेंगे कि या अल्लाह, तू तो अल्लामुल गयूब है और तू तो दिलों के अंदर की बातें और होने से पहले भी और होने के बाद भी जानता है, तो मुझसे क्यों पूछ रहा है। तो ये पूछना उन ईसाइयों को लाजवाब करने के लिए होगा जो दुनिया में ईसा अलैहिस्सलाम और उनकी वालिदा पर तोहमत लगाते हैं कि ये दोनों खुदा हैं। और अल्लाह फरमाएगा कि तूने कहा था इन लोगों को, तूने तबलीग की थी कि मुझे और मेरी माँ को खुदा मानो, तो ईसा अलैहिस्सलाम कहेंगे, या अल्लाह, मुझे तो ये हक ही नहीं पहुँचता कि मैं ऐसी बात करता, तो फिर मैं कैसे कर सकता था। मा कुल्तु लहुम, नहीं कहा मैंने उनसे, इल्ला, मगर वही, इल्ला मा, मगर वही जो अमरतनी, जिसका तूने मुझे अमर किया यानी हुक्म दिया। वो हुक्म क्या था? अने अबुदुल्लाह, कि तुम अल्लाह की इबादत करो, रब्बी, जो मेरा रब है, व रब्बकुम, और तुम्हारा रब है। तो या अल्लाह, मैं तो उन्हें यही हुक्म देता रहूं, मैं उन्हें यही तबलीग करता रहूं जो तूने मुझे बताई थी, व कुंतु, और मैं था, अलैहिम, इन पर, यानी ये किसी की बात नहीं, मैं खुद इस बात पे गवाह हूं कि मैं इनको ये कहता था, तो व कुंतु, और था मैं, अलैहिम, इन पर, खुद शहीदा, गवाह, मा दुमतु फीहिम, जब तक मैं इनमें मौजूद रहा, फलम्मा, फिर जब, तवफ्फैतनी, तूने मुझे वफात दी यानी उठा लिया पहले, फिर उसके बाद
रियल में वफात जो आपकी आगे चल के होगी। कुंता अंता, तो तू ही अर्रकीबा निगरान था, अलैहिम इन पर, यानी फिर मेरा तो कोई जिम्मा था ही नहीं, फिर तो तुझे खुद पता है कि ये किसके कहने पे करते थे, और जब तक मैं मौजूद था तो मैं भी इस पे गवाह था। वह अंता अला कुल्ली शैइन शहीद, और तू तो हर शय पर गवाह है। अब ये सारा मकालमा मैदान माशर में क्यों होगा? उन लोगों को मायूस और लाजवाब करने के लिए कि अब बताओ, अब तो तुम्हारा नबी भी कह रहा है कि मैंने तो कोई ऐसी बात नहीं की, ये जो कुछ जुल्म किया इन्होंने खुद किया, अब बताओ तुम्हारे पास बचने की क्या सूरत है। अल्लाह तबारक व तआला हदीस पाक में अल्लाह पाक पूछेगा कि ए ईसा, अब बता कि मैं इनका क्या हशर करूं। ये वो मकाम है, ये वो लम्हा होगा जहां मुस्तफा करीम आमिना के लाल के सिवा कोई बंदा अपनी उम्मत की फेवर नहीं कर सकेगा, कोई नबी वहां बोल नहीं सकेगा। जब ये बात होगी तो ईसा अलैहिस्सलाम सर झुकाएंगे, अर्ज करेंगे इन तुअज़्ज़िब हुम, या अल्लाह अगर तू इनको अजाब देता है तो फ़इन्नहुम इबादुक, तो ये तेरे ही बंदे हैं, ये तेरे बंदे, अगर तू इन्हें अजाब देता है तो तुझे कौन रोक सकता है, मेरी क्या मजाल के मैं रोकूं। और वह इन तगफिर लहु, अगर तू इनको बख्श देता है, फ़इन्नका अंता, तो बेशक तू ही अल अज़ीज़ुल हकीम गालिब हिकमत वाला है, तुझे तब भी कोई पूछने वाला नहीं। قال الله, अल्लाह पाक फरमाएगा, हाजा यौम, ये वो दिन है, यनफउ सादिकीन, जिसमें नफा पहुंचेगा सच्चों को, सिद्कुहुम उनके सच की वजह से, या नफा देगा सच्चों को उनका सच। तो जब उनको सच नफा देगा तो क्या होगा? लाहुम जन्नातुन, उनके लिए बागात हैं, तजरी रवा हैं, मिन तहतिहा, जिनके नीचे, अल अनहार नहरें, खालिदीन फीहा आबादा, खालिदीन फीहा का माना भी हमेशा रहने का, जब आबादा आगे लग जाता है तो फिर लंबी मुद्दत, हमेशा की मुद्दत, और यकीनी तौर पर हमेशा रहेंगे, ये उसके अंदर और ताकीद पैदा कर देता है, तो हमेशा हमेशा रहेंगे वहां। रदियल्लाहु, ये अब सर्टिफिकेट मिलने लगे उन लोगों को जो सच्चे होंगे, जिन्होंने नबी के बारे में भी सच कहा होगा और अल्लाह के बारे में भी सच कहा होगा, फिर सच माना होगा, फिर उस पर अमल किया होगा, तो उनके लिए सर्टिफिकेट आज ही क्या है? रदियल्लाहु अन्हुम, अल्लाह उनसे राजी हो गया, उसने लिख के दे दिया, अल्लाह राजी हो गया उनसे। वारादू, और बंदे का ये मकाम कि रब उसकी रजा का भी जिक्र कर रहा है, फरमा रहा है कि वारादू अन्हु, और वो बंदे उससे राजी हो गए। जानिकल फौजुल अजीम, यही अजीम कामयाबी है। लिल्लाही, अल्लाह ही के लिए है मुल्क बादशाहत, असमावाती वल अर्ज, आसमानों और ज़मीन की, वमा फीहिन, और जो कुछ इन में, यानी ज़मीन व आसमान के अंदर, जो जो जहान, जो जो मखलूक, जो कुछ भी है, वो सब भी उसी का है। वहुवा अला कुल्लि शैइन क़दीर, और वो हर शय पर क़ादिर है। अब जो हदीस पाक में है, और उलमाए किराम ने जा बजा जो बयान किया कि वहाँ तो हर शख्स शफाअत के लिए नबियों की तलाश में भागेगा, उनके दरवाजे पे जाएगा, वो सब नबी उनको आगे भेज देंगे, आगे भेज देंगे, आगे भेज देंगे, हत्ता के यही भाग दौड़ इन्हें ईसा अलैहिस्सलाम के दर पे ले आएगी, और ईसा अलैहिस्सलाम फिर फाइनल स्टेशन बताएंगे।
सब पर एड्रेस देते जाएंगे, इधर जाओ उधर जाओ उधर जाओ, लेकिन फाइनल स्टेशन बताने वाली जात ईसा अलैहिस्सलाम की होगी। और वो कहेंगे कि लोगों तुम्हें यहाँ भागने का और आगे पीछे जाने का कोई फायदा नहीं है, सीधे मुस्तफ़ा अरबी के कदमों में चले जाओ। और फिर आका अलैहिस्सलाम की शान क्या होगी, ईसा अलैहिस्सलाम जो अल्लाह का कलिमा है, अल्लाह की रूह है, इतना मकाम इतनी शान है, वो भी वहाँ साफ लफ्जों में कह देंगे, या अल्लाह मैं तो तेरे हुक्म का मामूर था, जो तूने फरमाया मैंने किया, अब ये तेरे बंदे हैं, तू जान और ये जाने, तू अगर अजाब देता है तब भी ये तेरे हैं, अगर तू बख्शता है तब भी तेरे हैं। तो मुस्तफ़ा करीम की जब बात आएगी, अल्लाह तबारक व तआला फरमाएगा ऐ हबीब ज़रा आप आ जाइए, अब ज़रा बारगेनिंग हो जाए, अब ज़रा फैसला हो जाए, अब ज़रा अलहदगियाँ हो जाए, पता चल जाए कि आप क्या चाहते हैं मैं क्या चाहता हूँ। तो ऐ हबीब बताइए आप क्या चाहते हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो जो रहमतल लिल आलमीन है, वो जो शफी अल मुज़निबीन है, वो वहाँ फरमाएंगे कि मौला जितने गुनाहगार है ना वो सारे मुझे दे दे, सारे नेक तू ले ले, सारे गुनाहगार मुझे दे दे और सारे नेक तू ले ले, कि तूने उनको जन्नत में भेजना है ना, तू उन सारे नेकों को जन्नत में भेज दे, और दोजख में भेजने वाले यकीनन तेरे गुनाहगार हैं, तो बस तेरी और मेरी बात हो गई कि सारे गुनाहगार मेरे हवाले कर दे और फिर सारे नेक तू जन्नत में ले जा। कैसी बात है, कैसी गुफ्तगू है, इसका क्या फ़ायदा होगा, गुनाहगारों के लिए तो दोजख बन चुकी है, वो भड़क रही है, हर में मजीद के नारे लगा रही है, और मुस्तफ़ा फरमा रहे हैं कि सारे गुनाहगार मुझे दे दे, तो आप सारे गुनाहगार लेके कहाँ जाएंगे, जगह तो दो हैं, एक जन्नत और एक दोजख, गुनाहगारों के लिए दोजख है, नेकों के लिए जन्नत है, जन्नत में रब नेकोकारों को भेज देगा, तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गुनाहगारों को लेके कहाँ जाएंगे, आप रब के अर्श के नीचे सजदा करेंगे, आप सजदा करेंगे और कहेंगे मौला ये मेरे जितने गुनाहगार हैं, जब तक तू इन्हें बख्शेगा नहीं मैं तेरी बारगाह से सजदा नहीं उठाऊंगा। अल्लाह की बारगाह से आवाज आएगी ऐ हबीब ऐ मोहम्मद सर उठाइए, सर उठाइए, जिस जिसकी शफाअत करना चाहते हैं कीजिए, आप जो जो मांगेंगे जिसकी शफाअत करेंगे उसकी शफाअत कबूल करनी चाहिए। तो ऐ उम्मत मुहम्मदिया क्या मकाम दिया हमें अल्लाह ने, क्या शान अता की, किस नबी के सपुर्द किया जो ये गवारा ही ना करेगा कि मेरा गुनाहगार से गुनाहगार उम्मती भी दोजख में जाए, और अगर कोई चला भी गया तो मेरे लजपाल आका जब तक उसको दोजख में से जाके निकाल के नहीं ले आएंगे तब तक आपको चैन नहीं आएगा। तो सोचिए कितनी मोहब्बत करनी चाहिए हमें उस नबी से, कितना प्यार करना चाहिए, कितना इश्क करना चाहिए। एक हमारा हाल ये है कि चार दफ़ा ज़्यादा दुरूद पाक महफिल में बैठ के पढ़ना पड़ जाए तो हम देखते रहते हैं पढ़ाने वाला चुप करवाने लगा कि नहीं। एक हमारी मोहब्बतों का ये आलम है, कभी कभी फारिग बैठ के अकेले बैठ के सोचा कीजिए कि इस नबी से हमें कितना प्यार करना चाहिए, क्या आपकी ज़ात अक़दस के अलावा कोई दरवाज़ा हमें नज़र आ रहा है जो बचा सकेगा, कोई ज़ात हमें नज़र आ रही है जिसकी रसाई रब की बारगाह में इतने दावे के साथ होगी कि वो अल्लाह को कह दे कि या अल्लाह सारे गुनाहगार मेरे हवाले कर दे। ये सिर्फ़ एक मुस्तफ़ा की ज़ात है, ये सिर्फ़ आमिना के लाल की ज़ात है, ये सिर्फ़ अब्दुल्ला के नूर नज़र की ज़ात है। तो टूट कर अपने नबी से प्यार कीजिए, टूट कर प्यार कीजिए। आपको तो खुद नबी अलैहिस्सलाम ने बता दिया है कि अगर कामिल ईमान का दावा करते हो तो उसका ज़ाबिता सिर्फ मेरे पास है, अपनी औलाद और मेरी मोहब्बत को कंपेयर कर लो, अपने माँ बाप और मेरी मोहब्बत को कंपेयर कर लो, अपने तमाम रिश्तेदार दोस्त अहबाब सहेलियाँ दोस्त उन सब की मोहब्बत और मेरी मोहब्बत को कंपेयर कर लो, फिर खुद फैसला कर लो
कि तुम्हारी मोहब्बत का कौन सा पलड़ा भारी है, दोस्तों की मोहब्बत का, औलाद की मोहब्बत का, माँ बाप की मोहब्बत का, किसका पलड़ा भारी है। जिसकी मोहब्बत अगर ज़्यादा है तो वहाँ पर मेरी मोहब्बत कमज़ोर है, तो समझ लो तुम्हारा ईमान भी कमज़ोर है। कितना आसान जाबता है, इसको याद करके इसको खुद चेक करना शुरू करें। कभी रात को बिस्तर पर लेट कर तसव्वुर करें, सोचें कि अगर एक तरफ मेरे नबी की बात आ जाए, एक तरफ मेरे बेटे की बात आ जाए, तो मैं किधर जाऊंगी। आपके अंदर से फैसला आएगा और आपका फैसला हो जाएगा कि ईमान कितना है। अगर तो आपने बेटे को ही डिफेंड किया, बेटे को बचाने के लिए जान भी दे दी और नबी के नाम की उस वक्त परवाह ना की, तो समझ लेना कि ईमान खतरे में है। ईमान मजबूत तभी है जब औलाद और नबी, वालिदैन और नबी, दोस्त अहबाब और नबी, इनके दरमियान कंपेयर करना पड़े तो नबी की जात सबसे पहले आंखों के सामने आ जाए। सूरतुल अनआम शुरू हो रही है हमारी अल्हम्दुलिल्लाह, और अनआम का माना क्या होता है, मवेशी। अनआम का माना होता है मवेशी। तो इस सूरत का शान नज़ूल ये है कि ये मक्का में एक ही रात में सारी सूरत नाजिल हुई। बड़ी सूरतों में मुख्तलिफ फायदे हैं, कोई मदीना में, कोई मक्का में, कोई रास्ते में, कोई हजर में, कोई सफर में। एक दफा इतनी सूरत, एक दफा इतनी सूरत नहीं, ये पूरी सूरत एक ही मर्तबा एक ही रात में सारी नाजिल हुई। 20 रुकू की ये सूरत है और 165 इसके अंदर आयते हैं। अनआम नाम क्यों रखा गया है? अरबी में मवेशियों को, ये माल डंगर जिसको पंजाबी में कहते हैं, उर्दू में मवेशी कहते हैं और अरबी में इनको अनआम कहते हैं, तो ये नाम इस मुनासिबत से रखा गया कि इस सूरत के अंदर उन मुशरिकों को का रद्द किया गया है जो अपने मवेशियों में बुतों को हिस्सादार बनाते थे। जिस तरह आज कुछ लोग अकीदत और मोहब्बत की वजह से कहते हैं ना कि मेरा ये जानवर अल्लाह के नाम पे होगा, कर देते हैं ना, इस तरह वो लोग अपने जानवरों को बुतों के नाम पे कर देते थे, जो सरासर शिर्क था। तो चूंकि इस बात का तज़किरा इस सूरत के अंदर किया जा रहा है, वो खुद कह देते हैं इस नाम का मवेशी जो है वो लोगों पे हराम है, ये औरतों पे हराम है, ये मर्दों पे हराम है, ये सिर्फ बुतों के लिए हलाल है, तो ये इनकी एक खराफात और शिर्क की बहुत बड़ी मिसाल थी जिस का जिक्र अनआम कह के यहाँ पे किया गया। इस वजह से इस सूरत का नाम सूरतुल अनआम रखा गया, याद रहेगा। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी, सब तारीफ अल्लाह के लिए जिसने खलका बनाए, बनाए यानी पैदा किए, अस्समावात आसमान, वलर और ज़मीन, वजाला और बनाई, अज़ुलुमात अंधेरियां, वन नूर और नूर, नूर का मतलब यानी रोशनियां और अंधेरियां, सुम्मल्लज़ीन कफरू, फिर भी काफिर लोग, बिरब्बी हिम अपने रब के साथ, या अदिलून बराबर ठहराते हैं, किन को, बुतों को, अपने शरीकों को, बुतों को खुदा ही मानते थे ना, तो जिसको खुदा माना उसको रब के बराबर ही समझा ना, तो उनको समझाया गया कि ये ज़ात तो अकेली है जिसने आसमानों को भी बनाया, ज़मीन को भी बनाया, रात को भी बनाया, दिन को भी बनाया, इसके बनाने में तो कोई और है ही नहीं, तो फिर किस हैसियत से तुम बुतों को रब के बराबर ठहराते हो, कोई तुम्हारे पास लॉजिक है? अगर नहीं तो फिर इससे बड़ी बेवकूफ़ी क्या है कि जब रब के सिवा इतनी ताकत वाला कोई है ही नहीं तो बराबरी कैसे। हुवल्लज़ी, अल्लाह वो है, खलक़कुम, जिसने तुम्हें पैदा किया, यानी अब दूसरी चीज़ों से हट के अपनी तरफ आ जाओ कि तुम्हें किसी बुत ने पैदा किया, तुम्हें किसी सूरज चांद सितारे ने पैदा किया,
नहीं बल्कि रब ने तुम्हें पैदा किया है, और पैदा भी कैसे किया, मिन तीन, मट्टी से, सुम्मा कदा, फिर मुकर्रर किया आजाला एक वक्त मरने का, वह आजाल मुसम्मा और एक वक्त मुकर्रर है, इंदहू उसके पास, सुम्मा अंतुम फिर तुम लोग, तमतरून शक करते हो। ये जुबान से अगर हम शक ना भी करें, हमारा अमल शक को जाहिर करता है। कैसे, हमें यकीन है कि मौत आएगी, हमें यकीन है हमें दफन किया जाएगा, हमें यकीन है कि हम कयामत में दोबारा उठेंगे, मगर हम कितना मानते हैं इसको। जुबान की हद तक बात है, मानने वाली कोई बात नहीं। अगर मानने की बात होती तो अगर हमें मालूम है कि हमारे एग्जाम होने जा रहे हैं तो बस इतना कह देना काफ़ी है, हमें मालूम है कि हमारा न्यू एडमिशन होने जा रहा है, इतना कह देना काफ़ी है, क्या होगा। दोनों के लिए प्रैक्टिकल, दोनों के लिए तैयारी, दोनों के लिए मेहनत लगातार हर बंदा आपको करता देखेगा, और ये अमल आपका खुद बताएगा कि आपको अपने इम्तिहान पे बड़ा यकीन है, आपको अगले एडमिशन की बड़ी चाहत है। तो क्या ऐसा कुछ मौत के बारे, आखिरत के बारे, कब्र के बारे करता हुआ हमें लोग देखते, बोलिए नहीं। हमारे सामने तो कोई बात कर दे तो हम उसके मुंह पे हाथ रख देते हैं, कैसी बात ही नहीं करनी। तो अल्लाह तबारक तआला ने फरमाया कि फिर तुम लोग शक करते हो, अगर तुम्हें यकीन हो तो तुम्हारी कैफियत है ये ना हो। दरअसल तो ये जो खिताब है वो उनसे हो रहा है ना, कुफार और मुशरिकीन से, जो बुतों की पूजा करते थे। लेकिन ये सब कुछ हमें सुनाने का मतलब ही ये होता है कि हम एनालिसिस करें, हम अपने मामलात को, अपने अमाल को देखें और उनको अप्लाई करें अपने ऊपर, तो अपना फैसला खुद करें कि हम किस मकाम पे खड़े हैं। अगर हम मुसलमान कहलाते हैं खुद को, तो फिर हमारी तैयारी कितनी है, हमारा यकीन कितना है। वाहू अल्लाह, और वही अल्लाह है, फिर समावात या आसमानों में, फिर अर्द और ज़मीन में, या अलमु सिर्रकुम, वो जानता है तुम्हारा पोशीदा सिर। शब्द के साथ जो सिर लिखा जाता है, इसका मतलब होता है राज, छुपी हुई बात। तो हमारी सारी छुपी बातें, हमारे सारे राज, हमारी सारी खुफिया बातें अल्लाह जानता है कि नहीं। हाँ, वजहरकुम, और तुम्हारे जाहिर को भी रब जानता है। भैया आलमू, और वो जानता है, मा तकसिबून, जो कुछ तुम कमाते हो। कमाने का मतलब पैसे कमाना नहीं होता। हाँ, हम कहते हैं ना कि जो तुम कमाई सारी जिंदगी करते रहे हो वही आखिरत में जाके भुगतोगे, तो वो कौन सी कमाई होती है, अमाल की कमाई। अच्छे अमाल है तो अच्छी कमाई है, बुरे अमाल है तो वो करतूत है। वो माता आती हिम, और नहीं आती उनके पास, मिन आयतिन, कोई निशानी, मिन आयाति रब्बिहिम, उनके रब की निशानियों में से, आयतुन या आयतिन, ये जो छोटी ता के साथ आया होता है ये होती है एक निशानी, और आयातिन लंबी ता के साथ जो होता है वो होता है ज्यादा निशानियां। इसलिए कहा गया कि कोई निशानी उसकी यानी रब की निशानियों में से, इल्ला मगर, कानू वो हो जाते हैं, अनहा उससे, मोरेदीन मुंह फेरने वाले। किसी चीज से मुंह फेरने का क्या मतलब होता है, मुंह यूं कर लेना, मुंह इधर कर लेने को मुंह फेरना कहते हैं, नहीं, मुंह फेरना कहते हैं किसी चीज के ना मानने को, उसको नजरअंदाज कर लेने को, उसकी परवाह ना करने को। तो वो कुफार क्या करते थे, वो तो आके मजलिसों में बैठे होते थे, उनके मुंह परली तरफ थोड़ी होते थे। तो क्या मतलब था ये कहने का कि वो उसकी परवाह नहीं करते थे, उसको नजरअंदाज करते थे, उसको कोई अहमियत नहीं देते थे। अल्लाह ने कहा कि वो मुंह फेरने वाले हैं। फकद गज़बू, तो यकीनन उन सब ने झुटलाया, बिल हक़ी हक को, लम्मा जाअहुम, जब उनके पास आया, फसौफ़ा यातीहिम, तो अन करीब आएंगी उनके पास, अम्बाउ खबरें, मा कानू बिही, उसकी जिसके साथ थे वो, यस्तहज़िऊन, मजाक करते। मजाक किसका करते थे, वो अजाब का मजाक करते थे, वो क़यामत का मजाक करते थे, वो फरिश्तों के आने का मजाक करते थे। तो अल्लाह ने फरमाया कि वो जितना मजाक करते हैं कर लें, वो सब चीज़ें रियल में उनके सामने आने वाली हैं, क़यामत भी आएगी,
अजाब भी आएंगे, फरिश्ते भी आएंगे, उनके सामने सब कुछ होगा, फिर उनके पास कुछ बाकी नहीं बचेगा। अलम यरो, क्या नहीं देखा उन्होंने कम कि कितनी अहलकना हमने हिलाक कर दी, मिन कबलिहिम उनसे पहले, मिन कर्न उम्मते, कर्न जो है बस्ती के लिए भी आता है, उम्मत के लिए भी आता है, जमात के लिए भी लफ्ज़ आता है। तो अगर उम्मत का आ जाए तो फिर भी तो बस्ती पूरी जाती है ना, जमात का आ जाए, कबीला का आ जाए, तब भी सारी बस्ती ही जाती है, तो एक ही माना बनता है। इनसे पहले उम्मते मक्कन्ना हम, जिन्हें हमने जमाओ दिया था या इक्तिदार दिया था या हुकूमत दी थी, फिल अर्दी ज़मीन में, मालम जो नहीं, नुमक्किन लकुम हमने इक्तिदार दिया तुम्हें, यानी ये मुसलमानों से खिताब करके उनकी बात हो रही है, और ये काफरों से पहले वाले जो लोग थे उनसे भी बात हो रही है कि ऐ नबी के, मेरे महबूब के ज़माने के काफिरों और मुशरिकों, तुमसे तो बड़ी बड़ी मुशरिक कौमें पीछे गुजरी हैं और बड़ी बड़ी ताकतवर कौमें जिनको हमने पूरी पूरी दुनिया में इक्तदार और हुकूमतें दी थी, जब नाफरमान और गुस्ताख हुई तो छोड़ा तो हमने उनका भी कुछ नहीं है, तो तुम किस खेत की मूली हो, तुम किस अकड़ में फिर रहे हो और ये सब कुछ कर रहे हो, तुम तो बिल्कुल एक इशारे और एक कुन कहने की मार हो कि तुम्हारा नामो निशान खत्म हो जाएगा। और हमने क्या किया, अल्लाह फरमाना कि फिर उन पर भी हमने आसमान से क्या किया, मिदरारा मूसलाधार पानी भेजा, वजअलना और हमने बनाई, अलनहारा नहरें, तजरी बहती थी, मिन तहतिहिम उनके नीचे यानी उनके बागों के नीचे नहरें बहती थी, पहलक ना हूँ तो हमने उन्हें हिलाक कर दिया। यानी इतनी आसाइशें, जिंदगी की इतनी सहूलतें, इतनी नेमतों में वो रहते थे, लेकिन जब नाफरमान हुए तो फ़अहलक ना हम, आनन फानन हमने सबको हिलाक कर दिया। वजह क्या थी, बिजनूबिहिम, या उनके गुनाह उनके करतूत थे जिन्होंने उनका बेड़ा गर्क कर दिया, उनको तबाह बर्बाद करवा दिया। व अनशाना और हमने पैदा की, मिम्बाअलिहिम उनके बाद, करनन आखरीन और उम्मतें, अल्लाह ने सारा सीन बता दिया कि ज़रा गौर कर लो, तुमसे ज़्यादा ताकतवर, तुमसे ज़्यादा आसाइशों के अंदर रहने वाले, तुमसे ज़्यादा बड़ी तादाद में जो लोग थे, अगर वो हमारे गुस्ताख और नाफरमान हुए तो हमने आनन फानन उनको मलिया मेट कर दिया, सफ़ा हस्ती से मिटा दिया और फौरन उनकी जगह पे नई बस्तियां बना दी। हमारा क्या गया, अल्लाह फरमा रहा है हमारा क्या गया, तो क्या अब ये सब कुछ हम तुम्हारे साथ नहीं कर सकते, सोचो डरो ये तुम्हारे साथ भी हो सकता है। और इस तनाजुर में मैं अब ये अर्ज कर रही हूँ कि ये हमारे साथ भी हो सकता है, जब हम गुनाहों से तौबा नहीं करेंगे, हम अपने बुरे करतूत नहीं छोड़ेंगे, हम बेईमानियाँ, बदामालियाँ, गलत बयानियाँ, झूठ, चोरी, चुगली, गीबत इनसे बाज नहीं आएंगे, तो फिर हमारे साथ भी ये हो सकता है। हमें हर वक्त इस बात से डरना चाहिए। वलौ नज़्ज़लना और अगर हम नाजिल करते, अलैका आप पर, ए महबूब, ये हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अल्लाह पाक फरमा रहे हैं कि हबीब अगर हम आप पर नाजिल करते, किताब बन कुछ लिखा हुआ, किताब, किताब को किताब क्यों कहते हैं, किताबत क्या होती है, किताबत लिखना, ये बच्चे जो किताबत का कोर्स कर रहे हैं उसमें क्या कर रहे हैं, मी नवीसो मी नवीसो मी नवीस, लिखते जाओ लिखते जाओ लिखते जाओ, अगर खुशखत बनना चाहते हो तो इसका तरीका ही है। तो किताबत का क्या मतलब है, लिखना। जिस किसी दफ्तर में, जिस किसी रिसाले में, दफ्तर अरबी में रजिस्टर को कहते हैं, किसी रजिस्टर में, किसी कॉपी में कोई चीज लिखी हुई होती है, प्रिंट होके आती है, पब्लिश होके आती है, हम उसको कहते हैं किताब। किताब क्या है, किताब वो चीज़ है जिसके अंदर मैटर है, टेक्स्ट है, लिखा हुआ है। और मैंने गालिबन पिछले दिन में बताया कि पिछले नबियों की जितनी किताबें थी वो लिखी हुई आई थी, उनका नुकसान क्या हुआ, वो पहले से लिखी हुई थी
जिसका जो दिल करता था वो लिखा हुआ हटा के और लिखा हुआ डाल देता, और बेईमानियां खयानत और उरूज पे पहुंचती। अब अल्लाह उस तनाजुर में, ये लोग उसके आदि थे ना लिखे हुए के, तो ये कहते थे कि अगर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सच्चे नबी हैं तो इनके ऊपर लिखी हुई किताब क्यों नहीं आई। इसका जवाब अल्लाह दे रहा है, अगर हम आप पर भी लिखा हुआ नाजिल करते, फिर किरतास है, किरतास अरबी में कागज को कहते हैं, यानी किसी कागज पर लिखा हुआ हम नाजिल करते, फलामा सूहू, फिर जरूर वो उसे छूते, यानी पकड़ कर चेक करके देखते, बीआईडीहिम अपने हाथों से, यानी नौयत समझिए बात की। अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि ऐ हबीब आप इनकी बातों में क्यों परेशान होते हैं, ये ऐसे झूठे लोग हैं, अगर इनके कहने पर हम लिखी हुई पूरी किताब आसमान से नाजिल करते और ये अपने हाथों में लेके अच्छी तरह तसल्ली भी कर लेते कि ये अल्लाह ने भेजी है जी, ये सारा कुछ करने के बावजूद फिर भी लकाल लजीना काफर, काफर यही कहते इन हाजा इल्ला सिहरुम मुबीन, ये सारा कुछ क्या है जो हमारे हाथों में, ये तो खुलम खुला जादू है, वो फिर भी यही कहते हैं। तो जो झूठा होता है वो कभी मानने के लिए दलील नहीं मांगता, बल्कि वो आजिज करने के लिए दलील मांगता है। तो ऐ हबीब आप परेशान मत होए, हमने जो आपको दिया है वो सबसे अफसल दिया, हमने जो आपको दिया वो सबसे आला दिया है। कुरान कुरान क्यों है, इसलिए कि कुरान लिखा हुआ नहीं आया, कुरान पढ़ा हुआ आया है, तो पढ़ी हुई चीज को, पढ़ी जाने वाली चीज को कुरान कहा जाता है। तो कुरान कुरान है इसीलिए कि क्या मंजर होता था, क्या शान थी, क्या डिफरेंट तरीका था अल्लाह तबारक व तआला का, कि वो अपने जिब्रील के जरिए कलाम भेजता, कलाम फरमाता अल्लाह, और अल्लाह का कलाम जिब्रील सुनते, वो लेते और लेकर फिर जुबानी वो सुनाने के लिए रसूल के पास आते। हज़रत जिब्रील को कितनी लज्जत आती थी इस पे, वो कितना खुश होते थे और उनको कितना उस पे मज़ा आता था, यही तो उनका भी नसीब था कि वो आशिक कहते हैं कि जिब्रील की भी तो मौज थी, जिब्रील भी तो तड़प तड़प के बार बार अल्लाह की बारगाह में जाते होंगे कि या अल्लाह कोई महबूब के लिए पैगाम है तो मैं हाजिर हूँ, या अल्लाह महबूब के लिए कोई पैगाम है तो मैं लेके जाऊँ, मुझे इजाज़त फरमाई जाए। तो फिर पलट पलट कर जिब्रील आते थे हजूर के कदमों में और आके आयते सुनाते, कुरान सुनाते, और नबी अलैहिस्सलाम जिब्रील से वो सुनते, और बाज़ औक़ात उस कुरान की मोहब्बत में साथ ही साथ आयतें दुराना शुरू करते, तो अल्लाह ने फरमा दिया ऐ हबीब आप जल्दी मत कीजिए, जो रब आपकी तरफ कुरान भेज रहा है ना वो आपको याद भी करवा देगा। और वहाँ पर फिर अल्लाह ने फरमाया कि वक़ुर रब्बी ज़िदनी इल्मा, आप ये दुआ पढ़ा कीजिए रब आपको सारा याद करवा दे। तो उन्होंने कहा, यानी एक तो ये बात, फिर वो कहने लगे, इतराज़ ये था कि वकालू, और कहने लगे या उन्होंने कहा कि लौला, क्यों नहीं, कौन ज़िला नाजिल किया गया अलैही, इस पर यानी नबी पर मलक, कोई फरिश्ता, यानी हमें इनके साथ कोई फरिश्ता बॉडीगार्ड क्यों नहीं नजर आता। वलौ अनज़लना, अल्लाह आप जवाब दे रहे हैं, और अगर हम नाजिल कर देते मालाकन कोई फरिश्ता, लकुदी अल अम्र, तो यकीनन काम तमाम हो गया होता, यानी अल्लाह फरमा रहा है कि फिर इनकी ख्वाहिश पे हम वो फरिश्ता ना भेजते जो देख देख के ये खुश होते, बल्कि फिर वो फरिश्ता अजाब ही लेके आता और इनका बेड़ा ही गर्क करता, फिर उन्हें इस फरिश्ते की ज़रूरत थी और ये देख लेते कि फिर इनका फैसला हो जाता, सुम्मा ला युनज़रून, फिर उन्हें मोहलत ना दी जाती। वलौ जअलनाहु, और अगर हम बनाते इसको यानी नबी को मालाकन फरिश्ता, ये भी इनका कुफार का मुशरिकों का इतराज़ था, वो कहते माज़ अल्लाह के मोहम्मद को सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ने नबी बनाना था, यही एक बंदा रह गया था जिनके घर ना खाने को ना पीने को, ना अमीरी ना दौलत ना बादशाहत, तो अल्लाह ने नबी बनाना था तो क्या इसी बंदे को नबी बनाना था, माज़ अल्लाह, अगर नबी बनाना था तो किसी अमीर तरीन रईस ज़ादे को नबी बनाता, या फिर कोई फरिश्ता होता नबी बन के आता तो हम उसको मानते। अल्लाह उनका जवाब दे रहे हैं, अल्लाह फरमा रहे हैं कि अगर हम फरिश्ते को नबी बना के भेजते तो सुनो वो फरिश्ता भी मर्द की सूरत में ही आता,
यानी हमने जो नबुव्वत की फजीलत दी है वो मर्द को दी है। अगर हम फरिश्ता भी नबी बनाना चाहते हैं तो उसको भी मर्द की सूरत में, यानी लजअलनाहु रजुला, जरूर हम उसको मर्द ही बना के भेजते, वला लबसना, और जरूर हम शुबा डाल देते अलैहिम, इन पर, मा यलबिसून, जिस शुबे में वो अब हैं। वला कदिस्तुहजिया बिरुसुलिन, और बेशक मजाक उड़ाया गया और रसूलों का भी, यानी ये अब अल्लाह तबारक व तआला अपने महबूब की दिल जोई फरमा रहे हैं। अल्लाह फरमा रहे हैं कि हबीब आप परेशान नहीं हूँ, ये इन लोगों की गुस्ताखियाँ, बदतमीजियाँ, दिल जलाना, तानाजनी करना, ये पीछे सारे नबियों के साथ होता रहा है, तो आप भी हौसला कीजिए, ये आपके साथ कोई नई बात नहीं है। जी वाला कदिस्तोजी, और ये कहा गया कि जो पहले रसूल थे उनके साथ भी ऐसे ही मजाक किया गया आपसे पहले, तो फिर क्या हुआ, फहाका बिल्लज़ीना, तो घेर लिया उन लोगों को, साखिरू, जिन्होंने मजाक उड़ाया था, मिनहुम, उनमें से, मा, उसी चीज ने, कानू भी थे वो जिसके साथ, यस्तहज़िऊन, मजाक उड़ाते हैं। क्या मतलब है उसी चीज ने घेर लिया का क्या मतलब, कि उनका मजाक, उनका ये इस्तेहजा ही उनके लिए वबाले जान बना, और उसी की वजह से उन पर अजाब नाजिल हुआ, और फिर वो अजाब उनसे कोई बंदा दूर ना कर सका। यहाँ कुरैश के 5 सरदार थे, कबीला कुरैश के 5 सरदार थे, एक आस बिन वायल था, दूसरा अस्वद बिन मुत्तलिब था, तीसरा अस्वद बिन अबद यगूस था, चौथा हारिस बिन कैस था, और इन सबसे बड़ा इनका जो लीडर था वो था वलीद बिन मुगीरा। इन 5 सरदारों का क्या काम था, ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बड़ी अजियतें पहुंचाते थे, बड़ी तकलीफें पहुंचाते थे, और आप समझते हैं कि मार पीट कर, तजलील करके अगर कोई बंदा तंग करता है ना तो वो फिर भी बर्दाश्त हो जाता है, लेकिन जब वो कोई आते जाते चलते फिरते किसी का मजाक उड़ाता है ना, रास्ते में खड़े होके, पीछे खड़े होके, आगे खड़े होके, आप समझते हैं कि गरीब से गरीब बंदा भी लोगों का ये मजाक बर्दाश्त नहीं कर सकता, उसकी इज्जत नफ्स पे जब हरफ आता है और फिर उस पर हमला होता है तो वो बर्दाश्त नहीं कर सकता। अब देखिए कि अल्लाह के नबी थे, नबियों के सरदार थे, और ये 5 लोग जो थे ये सरेआम नबी अलैहिस्सलाम का मजाक उड़ाते। अस्वद बिन मुत्तलिब के खिलाफ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह से दुआ कर दी कि या अल्लाह इसको अंधा कर दे, कि ये मुझे देखता है और मेरा दिल जलाता है, मेरे मजाक उड़ाता है, तो इसको अंधा कर दे। एक रोज नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद हराम में, यानी खाना काबा में तशरीफ लाए, तो ये 5 सरदार वहां पे आए, और उन्होंने अपनी आदत और तरीके के मुताबिक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ताने देना और मजाक करना शुरू कर दिया। साथ साथ मजाक करते जाते थे, साथ साथ काबे का तवाफ करते जाते थे। जरा हालत जहालत की देखिए। अब उस वक्त मेरे आका का दिल कितना गमगीन होगा, जब अल्लाह तबारक व तआला ने अपने महबूब के गमगीन दिल को देखा तो उसी जगह पे जिब्रील को नाजिल कर दिया। जिब्रील हजूर की खिदमत में आए और उन्होंने वलीद बिन मुगीरा की पिंडली की तरफ और आस बिन वायल के कदमों की तरफ और अस्वद बिन मुत्तलिब की आंखों की तरफ और अस्वद बिन अबद यगूस के पेट की तरफ और हारिस बिन कैस के सर की तरफ इशारा किया। जिब्रील ने उन तवाफ करने वाले 5 सरदारों के मुख्तलिफ अज़ा की तरफ क्या किया, इशारा किया, और कहा कि मैं इनका शर दफा करूंगा। इनका शर यानी जो जो ये लोग हैं इनका शर दफा करूंगा। क्या हुआ कि चुनाचे थोड़े ही टाइम में ये 5 के 5 हिलाक हो गए।
अब हिला कैसे हुए? खास अजा की तरफ जिब्रील अमीन के इशारा करने की क्या हिकमत थी? वलीद बिन मुगीरा तीर बेचने वाले आदमी की दुकान पे दुकान के पास से गुजरा और उसने जो तहबंद बांधा हुआ था, तहबंद के अंदर दुकान के ऊपर रखे हुए तीर की एक नोक चुभ गई। अब क्या हुआ कि उसने अपने तकब्बुर की वजह से, आपने कभी बिगड़े हुए नवाब देखे और उनके नौजवान औलादें देखी हैं कि उनके अंदर अकड़ कितनी होती है, उनके लिबास, उनके घिसड़ते कपड़े, घिसड़ती चादरें, अजीबोगरीब से वाहियात किस्म के स्टाइल, ये इन बिगड़े हुए अय्याश लोगों के होते हैं। अब वो इतना मुतकब्बिर था कि उसने तकब्बुर की वजह से ऐसा नहीं किया कि अपना सर नीचे करके तो अपने कपड़े में से तीर निकाल के फेंक दें, सिर्फ अपना तकब्बुर जाहिर करने के लिए उसको बर्दाश्त किया और उसी अकड़ में कि मुझे इससे कोई फर्क नहीं पड़ता आगे चला, चल पड़ा। उस तीर की नोक जो है वो आगे बढ़ी कपड़े से और पिंडली के अंदर जाके लगी और पिंडली में जख्म हुआ और वो जख्म इतना फैला कि वो जख्म ठीक होने का नाम नहीं ले रहा था, उसी जख्म की वजह से वो मर गया। अब आप ये समझे कि जिब्रील ने पिंडली की तरफ इशारा क्यों किया। और आस बिन वाइल उसके पांव में कांटा चुभा, अल्लाह का इंतकाम देखे ना, कांटा चुभा, कोई सांप नहीं लड़ा, किसी ने पैर नहीं काटा, कांटा चुभा, और कांटा इतना बारीक चुभा कि वो नजर ही नहीं आया, वो अंदर ही घुस गया। वो इतना बारीक कांटा था, उसकी वजह से पैर के अंदर वर्म आया, वो वर्म बढ़ता गया, वो इस तरह बड़ा कि लाइलाज हो गया और उसी वर्म में वो मर गया। यही वजह थी कि जिब्रील ने उसके पैर की तरफ इशारा किया था। अस्वद बिन मुत्तलिब इसकी आंखों में इतना दर्द हुआ, इतना दर्द अचानक उठा, ना कोई दवा ना कोई दारू, कोई चीज काम नहीं करता था और दर्द इस कदर बढ़ा कि वो दीवारों पर टकरे मारता था और इसी तरह टकरे मारता मारता वो मर गया। इसलिए जिब्रील ने इस शख्स की आंखों की तरफ इशारा किया था और कहता क्या था, आप देखें कि सच्चाई को अल्लाह तस्लीम करवाता है। ये तमाम हमारे बुजुर्ग जो बैठे हैं ये तवज्जो से बात सुने, हमारे साथ जब कोई ज्यादा करता है हम कहते हैं कि आज की आज ही खत्म होनी चाहिए, और जब नहीं होती, हमें और कोई बंदा मिलता नहीं है तो हम अल्लाह को कसूरवार ठहराना शुरू कर देते हैं। कभी कहते हैं कि साड़ी से अल्लाह भी नहीं सुनता, कभी कहते हैं कि गुरु को तो अल्लाह भी बड़ी मोहलत दे देता है, कभी कहते हैं कि ताकतवरों के साथ अल्लाह होता है, गरीबों के साथ तो अल्लाह भी नहीं होता। ये वो बातें हैं जो कुफरिया बातें हैं जो हमारी जुबान पे कभी नहीं आनी चाहिए। अल्लाह का निजाम ये हरगिज नहीं कि सुबह के वक्त आपको कोई थप्पड़ मार के जाए तो शाम से पहले गैब से 10 थप्पड़ उसे लग जाए तो आप खुश हो जाए, वाह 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 अल्लाह ने तो बड़ी मदद कर दी हमारी, ऐसा नहीं होता। अल्लाह आपके सब्र को आजमाता है और फिर उसको आजमाने के बाद उस सब्र की वजह से आपको ऊंचे दर्जे देता है, जो असर में अल्लाह देना चाहता है, जिस वजह से आपको कभी गालियां पड़ती हैं, कभी मार पड़ती है, कभी ताने पड़ते हैं, आपको तालीम ये दी गई है कि आप सब्र करो, सब्र करो, सब्र के साथ अजर मिलेगा, अजर से दराजात बुलंद होंगे। तो अल्लाह का तरीका ये है कि कभी कभी सालों बाद, कभी महीनों बाद, कभी हफ्तों बाद और कभी सदियों बाद आपके हक को जाहिर करता है, कभी उस वक्त करता है जब आप मर जाते हैं, आपके पीछे वाले आपके हक को देखते हैं, मगर मरने के बाद उस हक बात पे सब्र का अजर जाते ही कब्र में आपको मिल जाता है। अल्लाह के इस निजाम को समझने की कोशिश कीजिए कि जो हक होता है, दुश्मन एक वक्त में हक को कबूल करता है और अपने मुखालिफ को मानता है, उसके हक को मानता है, कभी दिल में और कभी जुबान से। अब ये जो टकरे मार के मरा ये कौन था? अभी मैंने क्या नाम आपको बताया? अस्वद बिन
जी अस्वर बिन मुत्तलिब, ये आंखों की तकलीफ में मरा और टकरे मारता मरा। जब टकरे मारता था ना तो चीखता था, कहता था लोगों मोहम्मद ने मुझे कत्ल कर दिया, मोहम्मद ने मुझे कत्ल कर दिया। अब ये उसे पता था कि मैं जिसका गली कूचे में गुजरते आते जाते मजाक करता था वो कितना सच्चा है और उसके साथ रब की ताकत कितनी है। अब वो इन अल्फाज के साथ मोहम्मद रसूलुल्लाह की सच्चाई का ऐलान करता हुआ मरा। और अस्वद बिन अबद यहूस, इसको एक बीमारी लग गई इस्तिस्का की। एक रवायत में आता है कि इसको लू लगी, वो कहते हैं ना जो गर्मी लग गई किसी को, गर्मी लग गई, और इसका मुंह इस कदर काला हो गया, इस कदर काला हो गया कि जब वो बाहर से आया ना, जब उसको ये कैफियत हुई, अपने घर में आया, अपने घर वालों ने धक्के मार के निकाल दिया, तू हमारे घर में किधर आ गया, तू कौन है। वो मिन्नतें करता रहा कि मेरा घर है, मैं फलां हूं। किसी शख्स ने उसके घर से माना नहीं कि तू हमारा बंदा है और उसे घर से निकाल दिया गया। और इसी हाल में ये कहता हुआ मर गया कि मुझे मोहम्मद के रब ने कत्ल किया। अब देखिए कि दीन की सच्चाई रब ने बुलवाई कि नहीं। वो अपने घर में बैठ के कहता तो शायद कोई मानता कि ना मानता, दुनिया ने सुना तो आज हम भी ये पढ़ रहे हैं, हमारे तक ये पहुंचा। तो उसने कहा कि मुझे रब मोहम्मद के रब ने कत्ल किया है। और हारिस बिन कैस, उसके नाक से खून और पीप जारी हो गई, इसी तकलीफ में मर गया। ये देख लीजिए कि अल्लाह तबारक व तआला जब इंतकाम लेता है और अपने बंदों की हिफाजत करके उनके हक को जाहिर करता है, उसके लिए वक्त लगता है और वक्त के बाद फिर अल्लाह पाक जो शान अता करता है उसका कोई अहाता नहीं कर सकता। अल्लाह रब्बुल इज्जत हमें कुरान से, साहिब कुरान से सच्ची मोहब्बत और वाबस्तगी अता फरमाए, और हम इस कुरान से इतनी मोहब्बत करें कि मरने से पहले सारा कुरान समझ कर पढ़ कर फिर इस दुनिया से जाएं। वमा अलैया इल्लल बलागुल।